मुझे मिला है, ये आप देख रहे हैं 804 कैदी नंबर 804 का। इसमें पाकिस्तान से किसी ने लेके आई है। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम दोस्त बिल्कुल खैरियत से होंगे और अपने तमाम नए आने वाले दोस्तों को अपने चैनल फॉल्ट कोड विद हमजा में वेलकम करता हूँ। ये मेरे पास आप गाड़ी देख रहे हैं टोयोटा करोला। ये मशहूर ज़माना बल्कि बदनाम ज़माना ये गाड़ी है, क्योंकि ज़्यादातर पाकिस्तानी इस गाड़ी को पसंद करते हैं। और इस गाड़ी में एक फ़ॉल्ट आया है और बहुत इंटरेस्टिंग सा फॉल्ट है, सोचा आपके साथ भी शेयर करूँ। ये गाड़ी आप देख रहे हैं, अभी इसमें बैटरी वगैरह लगी हुई है और जो इसमें फ़ॉल्ट आया सबसे पहले वो आपको चेक कराता हूँ, फिर इसका डायग्नोज का प्रोसेस आपके साथ शेयर करता हूँ। ये देखें जी, इसमें मैं इसका इग्निशन स्विच ऑन करूँगा। अभी जी इसका इग्निशन ऑन इधर है, यहाँ पर इसकी कोई लाइट नहीं है। इसका ये इंफोटेनमेंट सिस्टम ऑन हुआ, बाहर से इसका जो फ़ैन है वो चल रहा है। फ़ैन आपको चेक करा दूँ, यहाँ पर कोई चीज़ इसकी ऑन नहीं है। ये चेक करेंगे, यहाँ पर इसका फ़ैन जो है वो ऑन हो चुका है, लेकिन मैं इसको रिमूव कर दूँगा ताकि हमारी बैटरी जो है वो उसमें प्रॉब्लम ना आए। ये कनेक्टर रिमूव कर दिए, लेकिन हमारा फ़ैन जो है वो स्विच ऑन के साथ चल रहा है। और कस्टमर की पहले भी कंप्लेन यही थी कि इसमें फ़ॉल्ट ऐसे आता है, कभी चेक इंजन लाइट आती थी और कभी नहीं आती थी। तो अभी हमने डायग्नोज करना है कि इसमें क्या प्रॉब्लम है और इंशाल्लाह इस वीडियो में इस फॉल्ट को क्लियर करते हैं। पहला जो काम है इसमें वो आपने चेक करने हैं इसके फ्यूज़। अब मैंने इसके इनसाइड चेक कर लिए हैं सारे, इसके यहाँ पर आउट भी चेक कर लिए। ये इसमें EFI का फ्यूज़ है, यहाँ पर आपको चेक कराते हैं। मेरा अंदर से इग्निशन स्विच ऑन है, यहाँ से ये देखे ये EFI का है, ये हमारा जी हरन का फ्यूज़ है और ये हमारा IG2 का फ्यूज़ है, ठीक है। और यहाँ पर ये सारे फ्यूज़ ठीक हैं। इसके इनसाइड जो इसके डैशबोर्ड के नीचे आते हैं वो सारे फ्यूज़ इसके ओके हैं। फ्यूज़ सारे मैंने चेक कर लिए हैं। इग्निशन मेरा ऑन है। यहाँ पर देखेंगे 1 नंबर पर कॉइल पर हमारी इग्निशन आनी चाहिए, लेकिन यहाँ पर हमारा ग्राउंड आ रहा है। और यहाँ पर भी आपको चेक करा देते हैं, यहाँ पर भी हमारा करंट आना चाहिए, लेकिन यहाँ पर भी हमारा ग्राउंड आ रहा है। ये आप देख रहे हैं ग्राउंड आ रहा है। तो अब हमने इसका इग्निशन सिस्टम की वायरिंग निकालते हैं और चेक करते हैं कि कौन सी चीज़ इसको ऑपरेट कराती है। सही है, स्टेप वाइज लेके चलूँगा ताकि जिन दोस्तों को नए भी हैं उनको भी समझ आ सके कि कैसे चीज़ें डायग्नोज करनी है। वैसे मैं इसको शॉर्टकट भी कर सकता हूँ, लेकिन मैं ऐसा नहीं करूँगा ताकि जो नए सीखने वाले हैं उनको भी ये चीज़ें समझ आ सकें। तो चलते हैं जी, मैं वो जो इग्निशन सिस्टम है इसका वो निकालता हूँ। डायग्राम है वो मैं आपको फ्री अब सॉफ्टवेयर से दिखाऊंगा। ये कारमैन STD है, इसको आप एप्पल स्टोर से भी हासिल कर सकते हैं और इसको आप प्ले स्टोर से भी हासिल कर सकते हैं। ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है और इसको अगर आप पेड खरीदेंगे तो इसमें ऐड नहीं आएंगे। और भी मेरे पास ऐप्स हैं, तो अगर आप कहेंगे तो मैं वायरिंग डायग्राम के मतलब एक स्पेशल जो ऐप्स मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ उसके रिलेटेड मैं एक वीडियो बना दूँगा ताकि आप भी जो है वो ईज़िली इसको फाइंड कर सकें। तो यहाँ पर चीज़ें बिल्कुल ईजी हैं जी। मैं यहाँ पर अपनी गाड़ी जो है वो टोयोटा सेलेक्ट करूँगा। यहाँ पर जो मैं स्टेप यहाँ पर इस्तेमाल कर रहा हूँ, ये बिल्कुल आपने किसी भी ब्रांड की गाड़ी अगर आ जाए तो आपने बिल्कुल इसी तरीके से फॉलो करनी है। स्टेप वाइज चीज़ों को लेके चलना है और डायग्नोज करना है। यहाँ पर टोयोटा पर जाएंगे। ये हमारी गाड़ी जो है, ये जो गाड़ी है ये टोयोटा 2010 मॉडल गाड़ी है और 1.8 है, 2ZR इसमें इंजन है। 1.8 में 2ZR इंजन आता है, ये 2ZR है, ठीक है। तो यहाँ पर हम जाएंगे जी अपनी करोला में। ये करोला अल्टस यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, ये करोला अल्टस। यहाँ पर हम जाएंगे यहाँ पर और वायरिंग सेलेक्ट करेंगे जी 2010 मॉडल। ये हमारी आगे 2010 मॉडल की देखें, ये 2-3 गाड़ियाँ आ रही हैं। 10 मॉडल 09 है, ये 2010। ये इसमें आपने इंजन आपने देख लेना है आपकी गाड़ी में कौन सा इंजन है। मेरी गाड़ी में जो है वो 2ZR है, तो यहाँ पर मैं 2ZR वाली सेलेक्ट कर लूँगा। यहाँ पर इंजन में जाएंगे और यहाँ पर हमने इसका इग्निशन सिस्टम हमने चेक करना है। तो इग्निशन सिस्टम में क्लिक करूँगा तो ये जो डायग्राम आ गई है ये हमारी इग्निशन सिस्टम की है। तो ये जी हमारी जो डायग्राम है ये हमारी इग्निशन सिस्टम की डायग्राम है और इसमें मैं आपको गाइड करूँगा पहले ताकि आपको इसकी समझ आ सके कि ये एक्चुअली है क्या चीज़। यहाँ पर देखेंगे जी 15 एम्पेयर का हमारा एक फ्यूज़ लगा हुआ है जो कि जा रहा है IG की रिले पर। और IG ये आप देखेंगे ये एक ग्रे कलर की पट्टी आपको दिख रही होगी। इसका क्या मतलब ये होता है कि इसका मतलब ये होता है कि ये या तो इंटीग्रेशन रिले है या किसी सर्किट के अंदर लगी हुई है कोई चीज़। सही है, अगर इस तरह का फ्यूज़ आएगा तो आपको ये पता होगा कि ये कोई कहीं बाहर लगा हुआ है। लेकिन ये जो इंडिकेट कर रहा है ग्रे कलर का, इसका मतलब ये है कि ये कहीं इनसाइड किसी चीज़ में लगा हुआ है। देखें एक फ्यूज़ है 15 एम्पेयर का IG2 का और इग्निशन रिले है। ठीक है, इग्निशन रिले की करंट आउट निकलती है, आउट जैसे निकलती है और वो किधर जाती है, वो जाती है B। देखें ये हमारी इग्निशन कॉइल है, ठीक है। इग्निशन कॉइल की एक एक नंबर पर हमारी जो करंट जाती है और ये ECM में भी जाती है आगे करंट। मैं इसको आगे थोड़ा सा लेके जाता हूँ। ये यहाँ पर देखेंगे B+ ये इसमें भी जा रही है और ये आगे इसमें इग्निशन इसने सिर्फ कॉइलों का दिया हुआ, लेकिन आपको यहाँ पर कुछ चीज़ जो है मैंने चेक कराई है वो आपको समझ आ चुकी होगी कि ये किस तरीके से काम करता है। ये हमारी जो वायर है, ये 4 नंबर की आउट की जो वायर है, यहाँ पर देखें ये कनेक्टर है AA 4 नंबर वायर, ठीक है। और यहाँ पर ये कनेक्टर फिर आगे आ गया BA1,
यहाँ पर फिर 4 नंबर वायर और फिर ये जंक्शन कनेक्टर से होकर सारी कोयलों के आगे ये हमारी करंट्स जा रही हैं। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि ये चीज़ लगी किधर हुआ है। इंटीग्रेशन रिले किधर है वो आपको दिखाने लगा हूँ, ठीक है। आपने यहाँ पर गौर करना है कि इसमें 2 फ्यूज़ आते हैं। एक जो है वो 7.5 एम्पेयर का इग्निशन 2 का फ्यूज़ है, नंबर 2, और दूसरा 15 एम्पेयर का IG2 का फ्यूज़ है। और ये जो IG2 का 7.5 एम्पेयर का फ्यूज़ है वो ये मैंने चेक कराया आपको, ये फ्यूज़ इसमें सारे ठीक हैं, फ्यूज़ का कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इंटीग्रेशन रिले इस गाड़ी में ये इंटीग्रेशन रिले है, ये इसमें जो 3 फ्यूज़ लगे होते हैं ये इसकी इंटीग्रेशन रिले है। इसमें एक हरन की रिले आती है, एक इसमें जो हमारी EFI की रिले है, और एक जो है वो हमारी इग्निशन की रिले है, ठीक है। तीनों रिले इसमें आती हैं, ये इसकी इंटीग्रेशन रिले है। और मैं इसको बाहर निकालता हूँ आपके सामने, ये बहुत ईजीली आपको निकल आती है। ये इसमें एक ये लाग है, ठीक है। यहाँ पर आपने इसको थोड़ा सा करना है जनाब ऊपर की तरफ इस तरीके से, और यहाँ पर दूसरी साइड भी आप इसको इस तरीके से करेंगे तो ये हल्की सी ऐसे ऐसे करके बाहर आ जाएगी। तो मेरे एक हाथ में कैमरा तो उस वजह से शायद थोड़ा सा मुझे टाइम ज़्यादा लग रहा है, लेकिन दैट्स इट। ये हमारी जी इंटीग्रेशन रिले जो है वो आ गया। रिले इंटीग्रेशन यहाँ पर आप देख रहे होंगे, ये इसमें पार्ट नंबर है और ये लिखी हुई है, ठीक है। अब कस्टमर क्या कहता था, कस्टमर कहता है कभी कभी इसको मैं दबाता था, यानी कि इसको तो हिट करता था तो अंदर सिस्टम ऑन हो जाता था, लेकिन कभी कभी नहीं ऑन होता। तो अभी बिल्कुल हमारा सिस्टम डेड आ रहा था, तो बिल्कुल काम ही नहीं कर रहा था। और अभी जो हमने चीज़ चेक करनी है वो वायर जो इसकी इग्निशन की वायर है यहाँ पर आती है, ठीक है, वो हमने चेक करनी है। ये देखें रेड वायर है, और यहाँ पर आप चेक करेंगे तो ए जो हमारा कनेक्टर है A1 इसकी 4 नंबर वायर है जी हमारी। तो यहाँ पर मैं कनेक्टर पर लेके जाऊँगा, ये कनेक्टर है A1 4 नंबर वायर है, आपने चेक करनी है, ये 4 नंबर वायर है। तो यहाँ पर हमने अपना कनेक्टर चेक करना है जी। ये हमारी कनेक्टर है, ये वाइट कलर का, मैं निकाल के आपको चेक करता हूँ ताकि थोड़ा अच्छे तरीके से आपको गाइड कर सकूँ। ये मुझे पहले भी पता है कि इस गाड़ी में प्रॉब्लम आती है, लेकिन क्यों प्रॉपर डायग्नोज कर रहा हूँ, ताकि जितने भी नए मेरे भाई आ रहे हैं फील्ड में या काम कर रहे हैं, या जो जिनके पास अपनी गाड़ी है, जो खुद काम करते हैं अपनी गाड़ी पर, पर्सनल डायग्नोजिंग करते हैं, उनके लिए ईजी हो जाए। तो मैं कोई भी स्टेप इसमें मिस नहीं कर रहा। तो ये देखेंगे, ये कनेक्टर है हमारा जी, ये वाला ये कनेक्टर है, इसमें 4 नंबर वायर है। देखें 1 2 3 और 4, ये 4 नंबर वायर है। अब यहाँ पर मैं अपना जो है वो मल्टीमीटर कनेक्ट करूँगा जी। दिस इज़ अवर मल्टीमीटर जी। यहाँ पर जी मीटर हम अपना कनेक्ट करेंगे और कंटिन्यूटी पर सेट करके अपनी वायर चेक करेंगे। अगर वायर ओके है तो फिर हमारी इंटीग्रेशन में प्रॉब्लम है, इसको थोड़ा सा हिला जगह के लगाएंगे। अगर तो ये ऑन होगी तो ठीक है, अगर ना भी ऑन हुई तो ये हमें श्योर है 100% कि हमारा जो प्रॉब्लम आ रहा है वो हमारी इंटीग्रेशन रिले में आ रहा है, क्योंकि हमारे फ्यूज़ वगैरह सारे ओके। और यहाँ पर मैं आपको यहाँ पर चेक करा देता हूँ। ये वायर देखेंगे जी, ये वायर लगा रहा हूँ, ये वायर है, और यहाँ पर मैं इसको कंटिन्यू बजर पर रख रहा हूँ। ये देखें जी, ये बजर पर अभी लगाया मैंने, और दैट्स इट। ये जी हमारी वायर जो है वो बिल्कुल ओके है। ये सारी चारों वायरों पर हमारी ये जा रही है। अगर आप चेक करना चाह रहे होंगे तो ये चारों की चार जितनी भी कोयलें हैं इसकी, यहाँ पर हमारी ये वायर जो है वो कम्युनिकेशन कर रही होगी, यानी बजर दे रही होगी। और अभी हमारा प्रॉब्लम किस मॉड्यूल में आ रहा है, ये प्रॉब्लम हमारा इधर आ रहा है। चीज़ आपने चेक करनी है कि ये जो हमारी यहाँ पर 7.5 एम्पेयर का फ्यूज़ है, ये इसकी आपने देखना है कि करंट इधर आ रही है या नहीं आ रही। तो इसकी ये देखें, इसी करेक्टर में ये 2 नंबर वायर जो ग्रे है, इसमें आपने चेक करनी है हमारी करंट आ रही है कि नहीं आ रही। तो यहाँ पर मैं इसको ऑन करूँगा और इसका इग्निशन स्विच ऑन करके चेक कराता हूँ आपको। तो मैंने 2 नंबर वायर ग्रे पर लगाया हुआ, अपना टेस्टर स्विच ऑन किया हुआ है, तो यहाँ पर करंट आ रही है, यानी कि इस फ्यूज़ से यहाँ पर जो हमारी करंट चाहिए वो भी ठीक है। और ग्राउंड भी इसी वायर में आएगा, ग्राउंड सॉरी इस वायर में है, तो आपने ग्राउंड भी चेक कर लेना, क्योंकि आपने सप्लाई सारी चेक करनी है। ग्राउंड सॉरी इसी वायर में वो 3 नंबर पर आ रहा है, वो भी मैं आपको चेक करा देता हूँ, क्योंकि अगर हमारी सप्लाई सारी ओके होगी तो फिर जाके हमें 100% श्योर होगा कि हमारा जो इंटीग्रेशन रिले है वो ख़राब है। यहाँ पर देखेंगे हमारा ग्राउंड भी आ रहा है, यानी कि देखें इसमें एक वायर में हमारी करंट है, एक में ग्राउंड है, और एक जो हमारी फ्यूज़ वाली वायर है वो ऑलरेडी इसके साथ टच है। ये जो 15 एम्पेयर का फ्यूज़ है ये ऑलरेडी इसके साथ टच है। और 4 नंबर जो वायर है इसमें रिले में वो वायरिंग कोयलों के ऊपर जा रही है। और वायरिंग मैंने आपको अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर दी है। अगर अभी तक आप वीडियो देखें और वीडियो को लाइक नहीं किया और चैनल पर पहली दफ़ा आए तो चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी अभी इसको लाइक करें, अपना कमेंट छोड़ें आप कहाँ से देख रहे हैं, और वीडियो कैसी लगी, अपनी कोई सजेशन है तो वो भी लाजमी इस वीडियो के नीचे कमेंट में दें, और अपने दोस्तों के साथ भी लाजमी शेयर किया करें। और हमारा डायग्नोज मुकम्मल हो चुका है, इसका हमें यूज़ में ये कस्टमर ले गया है। देखें इसमें कैदी नंबर 804 लिखा हुआ है, यानी कि ये कोई लवर है पाकिस्तान से इमरान खान का, ये ले गया। अब इसको लगा के चेक करते हैं। अब एक चीज़ आपने गौर करनी है, ये सी है,
और यहाँ पर भी सी होना चाहिए, और यहाँ पर इसका नंबर भी सेम है, ऑलमोस्ट सेम नहीं है बल्कि सेम है बिल्कुल। तो यहाँ पर आप चेक करेंगे तो ये बिल्कुल नंबर इसका सेम है। तो अभी लगा के हम चेक करते हैं जी। फिर ये 804 वाले लगाते हैं और इसको चेक करते हैं कि हमारी जो प्रॉब्लम है वो गई है कि नहीं गई। मैंने लगा दिया और ये पुराना पड़ा हुआ है। अब इसको गाड़ी को स्टार्ट करते हैं और चेक करते हैं। यहाँ पर जी इसको स्टार्ट करते हैं जी। इग्निशन ऑन है, एवरीथिंग इज़ ओके। यहाँ पर आप चेक इंजन लाइट और बाकी लाइट्स देख रहे हैं। अब इसका मैंने कनेक्टर उतारा हुआ था सॉरी इसके एक इंजेक्टर का और इग्निशन कोइल का, उस वजह से हमारी चेक इंजन लाइट है। तो उसको हम ये कंप्यूटर लगा के रीसेट कर लेते हैं। बाकी अदरवाइज़ हमारी गाड़ी जो है वो बिल्कुल ओके हो चुकी है। यहाँ पर मैंने इसको रीसेट कर दिया हुआ है। यहाँ पर देखेंगे हमारे सारे मॉड्यूल्स बिल्कुल ओके काम कर रहे हैं, यानी कि कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमारा गाड़ी में पहले भी कोई किसी की प्रॉब्लम नहीं थी, चेक इंजन नहीं थी। तो ये बस इसमें ये था कि कभी गाड़ी स्टार्ट हो रही थी, कभी चेक इंजन आ रही थी, कभी जा रही थी, कभी गाड़ी स्टार्ट हो रही थी और कभी नहीं हो रही थी। तो जब मेरे पास गाड़ी आई है तो बिल्कुल बंद थी, गाड़ी बिल्कुल स्टार्ट नहीं हो रही थी। अभी गाड़ी आपके सामने, गाड़ी बिल्कुल स्टार्ट है। हमारा प्रॉब्लम बिल्कुल फिक्स हो चुका है, ये हमने रिप्लेस कर दिया, ठीक है। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाजमी लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ, भाई लोगों के साथ लाजमी शेयर किया करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।